अरे ये देखो बच्चों, हमने तो आज नई थार गाड़ी लेकर लाई है। ये देखो कितना सुंदर थार गाड़ी है। ये देखो बच्चों, बहुत प्यारा थार गाड़ी। बताओ बच्चों, आप लोगों को ये थार गाड़ी कैसा लगा? बताओ बच्चों, ताकि हम ऐसा थार गाड़ी आपके लिए नया नया लाते रहे। बताओ बच्चों, अगर आपको पसंद आएगा तो हम ऐसे ही नए नए गाड़ियाँ लाएंगे, लाते रहेंगे। ये देखो कितना सुंदर थार गाड़ी, देखो बहुत प्यारी है। और ये देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर गाड़ी, ट्रैक्टर और लोडर दोनों है बच्चों। ये भी कितना सुंदर है। हमने कल मार्केट से ये दोनों गाड़ी लाए हैं बच्चों। कल हम फिर से नए नए गाड़ी लाएंगे बच्चों। ये देखो कितना सुंदर गाड़ी है बच्चों। ये बताओ बच्चों कि आपको ये पसंद आया कि नहीं? पसंद आया होगा तो लाइक कर देना बच्चों, ताकि हम ऐसा गाड़ी और आपके लिए लाते रहेंगे दिखाने के लिए। ये देखो बच्चों, कितना सुंदर थार गाड़ी है ये देखो बच्चों, पीछे भी इसका टायर लगा हुआ है। ये तो लेकिन घूमता नहीं ये टायर बच्चों। ये देखो, इसका चारों टायर को हम चला कर देखते हैं। ये देखो बच्चों, ये टायर तो घूम रहा है। और ये टायर, अरे ये देखो बच्चों, ये भी बहुत तेजी से घूमता है। ये देखो, अरे ये देखो बच्चों, कितना प्यारा थार गाड़ी है ये। चलो बच्चों, अब हम घर चलते हैं। ये थार गाड़ी की वजह से वीडियो को लाइक कर देना बच्चों। चलो चलो, अब हम घर चलते हैं।